खड़ जा इधर हो जा। भाई आप कहाँ से आए हो? बिहार से। बिहार से कहाँ से? दिहाड़ी जिला से। ये आपने चासी लिया, कैसा लगा आपको इधर आके? ठीक है। गाड़ी कैसा बना? इधर देखना, उधर क्या देखता है? ठहरो में बाद में देखना, इधर देख। ओ तू इधर तो देख। ओ यार मेरी बात तो सुन, तू निकल, थल्ले से निकल पहले। और ठल्ले से निकल। थल्ले से नहीं, बात तो सुन पहले मेरी। हमारा बात नहीं सुनना। बट गाड़ी कैसा बना आपको लगा? ठीक बना। ठीक नहीं अच्छा है। कैसा, मतलब कि कैसा महसूस हुआ गाड़ी बना के? बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। अच्छा लगा? अच्छा। उधर जाके क्या बोलोगे आप? बहुत अच्छा है। और कस्टमर को क्या बोलोगे? क्या बोले, कस्टमर कहेंगे कि अच्छा बनता है गाड़ी। अच्छा बनता है? क्या कहें, खराब बनता है। नहीं यार ऐसा मत बोल यार। सर आपको कैसा लगा गाड़ी बना के? बहुत सुंदर। बहुत सुंदर। बहुत खूबसूरत गाड़ी आप लोग बनाते बनाते हैं। ऐसा गाड़ी कहीं बनता नहीं है। ये पहला ही ऐसा बॉडी कारखाना है जहाँ इतना खूबसूरत गाड़ी बनती है। और क्या लगा आपको साथ पर आकर? बहुत बढ़िया। अच्छा, हाँ बहुत अच्छा लगा और बहुत सब लोगों ने बहुत बढ़िया काम किया इस गाड़ी में। थैंक यू सर। इलेक्ट्रिक मिस्त्री से लेकर और सारे बॉडी वॉडी केबिन वॉबिन सब में बढ़िया। थैंक यू। सब में अच्छा। थैंक यू सर।